हेलो दोस्तों, मैं हूँ ज्ञान और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको जो है फेसबुक में इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे कि आप फेसबुक में जाते हैं और आप किसी की भी स्टोरी को प्ले कर रहे हैं तो उसमें जो है साउंड सुनाई नहीं दे रहा, म्यूजिक की आवाज़ नहीं आ रही। तो अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, वीडियो में एंड तक बने रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। अगर आप जो है फेसबुक में किसी की स्टोरी को प्ले कर रहे हैं और उसमें जो है साउंड म्यूजिक की आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए क्या करना है गाइज, सिंपली मैं कुछ मेथड बताऊंगा जिनके जरिए आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं। तो क्या करना है गाइज, सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि आपके मोबाइल में कि जो है कि आपका मोबाइल है मोबाइल में जाके और ऐप्स में जाएंगे और ऐप मैनेजमेंट में जाएंगे। तो यहाँ पर जाकर आपको सर्च करना है फेसबुक एप्लीकेशन को। एंड फेसबुक एप्लीकेशन को सर्च करने के बाद एंड यहाँ से स्टोरेज को क्लियर किया तो उसको मैनेज स्पेस और इसको जो है यहाँ से क्या करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है। एंड परमिशन में जाके इन सभी परमिशन को अलाउ रखना है। ठीक है गाइज, रखने के बाद क्या है कि यहाँ से जैसे कर देंगे तो आपका फेसबुक को जो है आईडी लॉग आउट हो जाएगी। तो अगेन लॉगिन करके फिर से ट्राई करेंगे। तो अगर फिर से ऐसी प्रॉब्लम आती है, म्यूजिक साउंड की प्रॉब्लम फिर से आती है, तो फिर आपको क्या करना है, अगर फिर भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो फिर आपको क्या करना है कि अपने जो है फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। कैसे, प्ले स्टोर में जाएंगे और यहाँ पर जाकर सर्च करेंगे फेसबुक एप्लीकेशन को और यहाँ से जो है फेसबुक एप्लीकेशन को अपडेट कर लेंगे। अगर कोई भी प्रॉब्लम चल रही हो तो पिक्स आउट हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी पिक्स आउट नहीं होती तो क्या करना है, ये देख लेना है कि आपका मोबाइल है जिसमें जो है साउंड में प्रॉब्लम तो नहीं आ रही। इसलिए क्या करना है, या तो आपको फेसबुक में रील्स को प्ले करके देख लेना है या फिर अदरवाइज कोई भी वीडियो को प्ले करके देख लेना है कि आपके मोबाइल में तो प्रॉब्लम नहीं चल रही। अगर आपके मोबाइल में प्रॉब्लम आ रही हो तो फिर आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के अबाउट डिवाइस में जाकर सॉफ्टवेयर को चेक कर लेना है एंड अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट करके ऑन कर लेना है एंड फिर देखेंगे तो ये प्रॉब्लम शायद पिक्स आउट हो सकती है। अगर इन भी मेथड को ट्राई करके भी आपकी प्रॉब्लम पिक्स आउट नहीं होती है, मतलब फेसबुक में ही साउंड की आवाज़ नहीं आ रही, तो फिर ये देखना है कि आपको जो है कि जिस व्यक्ति ने सॉन्ग लगा रखा है उसने सॉन्ग लगा रखा है या नहीं लगा रखा है। एक तो उसने सॉन्ग ही नहीं लगा रखा हो तो आपको 2-3 स्टोरी को देखना है। एंड अगर यही प्रॉब्लम आपको आती है तो जो प्रॉब्लम आ रही है उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, 3 लाइन में क्लिक करके हेल्प एंड सपोर्ट में जाएंगे और रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करेंगे। जब रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इंक्लूड और जो प्रॉब्लम आ रही है स्टोरेज से रिलेटेड उसको प्रेस कर देंगे यहाँ पर और यहाँ पर लिख देंगे डियर फेसबुक टीम, माई फेसबुक अकाउंट स्टोरेज साउंड प्रॉब्लम, इसको सेंड कर देंगे एंड अपनी फेसबुक आईडी को करेंगे लॉग आउट एंड अगेन लॉगिन करके ट्राई करेंगे तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी और आप आसानी से अपनी प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं। लेकिन आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल है जिसका जो है पावर वॉल्यूम बटन को प्रेस करके और यहाँ से जो है सभी वॉल्यूम को ऑन रखना है। ठीक है, फुल रखना है ताकि आपको ये प्रॉब्लम इस वजह से नहीं है, हो सकता है इस वजह से आ रही हो तो फिक्स आउट हो जाएगी। तो इन मेथड को ट्राई करके आप अपनी प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो।